औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं ठीक हूँ अल्लाह के फजल करम से और आपकी दुआओं से। उम्मीद करती हूँ आप लोग भी खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ चिकन कढ़ाई की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। चिकन कढ़ाई के लिए मैंने चिकन लिया है 1 किलो और कढ़ाई चूल्हे के ऊपर चढ़ा ली है और ऑयल मैंने इसमें डाल लिया है। ऑयल गर्म होने पे है। आग कभी जलाई नहीं है, आग का इतना एक्सपीरियंस नहीं है। चल अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें डाल लेते हैं। चिकन कढ़ाई में डालने के लिए लाल मिर्च ले लिया मैंने 1.5 चम्मच, आधा चम्मच हल्दी ली है, 1 चुटकी कलवंजी ली है, 1.5 चम्मच मैंने नमक लिया है और आधा चम्मच मैंने काली मिर्च ली है और ये 6 अदद इलायची ली है। कलवंजी डालने से हर चीज़ में जो है टेस्ट अपना ही होता है, बहुत मज़े का टेस्ट होता है। ये कुछ हरी मिर्चें मैंने छोटी छोटी काट ली हैं और कुछ साबुत काट लिए हैं और ये टमाटर 4 अदद टमाटर ले लिए हैं और ये आधा कप मैंने दही ले लिया। कुछ के ना या बुलवत में धुआं आंखों में लग रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुर्गी ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह से हमारी चिकन बहुत ही मज़े की फ्राई हो रही है। आप देख सकते हैं आग अपने फुल मूड में है। अब इसमें हम बकाया मसाले डाल लेते हैं।
अब हम साथ इसमें टमाटर डाल लेते हैं। हरी मिर्चें और 2 मिनट के लिए इसको दम लगाते हैं। दम हम इसका खोल लेते हैं, देखते हैं। बहुत ही प्यारा कलर आ रहा है इसका। टमाटर नरम हो गए हैं। बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। साथ हमें इसके अभी जो हमने दही रखा था वो भी डाल लेते हैं, ताकि एक बारी ये भी साथ ही मेल्ट हो जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और पानी जो दही का डाला था, दही डाला था, उसने पानी छोड़ा है। पानी हमने खुश्क कर लेना है, बस थोड़ा सा पानी रह गया है। बहुत ही अच्छी रंगत आ रही है इसकी, ग्रेवी बहुत अच्छी बन रही है इसकी। अब ये धनिया, पिसा हुआ धनिया और गरम मसाला डाल लेते हैं। धनिया आप हमेशा भूनते वक्त डाला करें, बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर होता है। बहुत ही प्यारी लुक है इसकी। आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़ा आता है। जब बंदे को आग जलाने की ना आती हो तो बंदा ट्राई करे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे देग का सालन होता है। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उम्मीद है वो अब करेंगे। लाइक करें, कमेंट्स करें और शेयर करें, ताकि मैं आपके साथ अच्छी अच्छी वीडियो शेयर कर सकूं। और साथ सब्सक्राइब के साथ लगे बेल आइकन को लाजमी दबाएं, ताकि मेरी नई लेटेस्ट वीडियो आप तक जल्दी से पहुंच सके। इसमें हम गार्निशिंग डाल लेते हैं। धनिया, अदरक जो मैंने रखा हुआ था। आप भी ट्राई करें और कमेंट्स में बताएं आपकी कैसी बनी है मेरे तर्ज की रेसिपी। अबू जी को चेक करवा के देखती हूँ कैसी बनी है। बस ग्राम मार के
अबू जी की जी बने हैं। बहुत खूबसूरत बेटा, मज़ेदार कढ़ाई बनाई है आपने। अल्लाह ताला आपको और तौफीक दे, हिम्मत दे अच्छी चीज़ें बनाने की। इसके साथ इजाज़त चाहती हूँ। इसके साथ इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम।